Hello learners, today the topic of my lecture is recurrence relation. Let S be a sequence of number. A recurrence relation on S is a formula that relates all the finite number of terms of S to the previous terms of S. जैसे कि आप लक्षण में देखते होंगे कि आपके पास एक क्वेश्चन आप सॉल्व करने को आता था, दैट इज कि अगर ए एन हमें दिया हुआ है इज इक्वल टू ए एन माइनस वन. अब ए एन जो है वो अपने प्रीवियस टर्म के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है. चाहे ए एन इज इक्वल टू एन माइनस वन कह दें, चाहे ए एन इज इक्वल टू एन माइनस वन प्लस ए एन माइनस टू कह दें, इन अ सेम वे. सो वेन कोई भी टर्म जो होती है वो अपनी प्रीवियस टर्म्स के ऊपर डिपेंडेंट होती है अपनी वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए, तो दैट सॉर्ट ऑफ रिलेशन इज नोन एज अ रेकरेंस रिलेशन. फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहला रिलेशन जो है हमें यहाँ पे फिबोनाची ने दिया था, दैट इज नोन एज अ फिबोनाची सीक्वेंस. फिबोनाची सीक्वेंस इज डिफाइंड बाय द रिलेशन एफ ऑफ के इज इक्वल टू एफ ऑफ के माइनस टू प्लस एफ ऑफ के माइनस वन के ग्रेटर देन टू. नाउ हियर यू हैव इजीली सीन दैट कि एफ ऑफ के जो है दैट इज डिपेंडेंट ऑन एफ ऑफ के माइनस टू एज वेल एज एफ ऑफ के माइनस वन. एंड वी ऑल्सो नो दैट द वैल्यू ऑफ एफ ऑफ जीरो एफ ऑफ वन. सो वेन वी पुट द वैल्यू ऑफ एफ ऑफ टू हियर वी गेट एफ ऑफ नॉट एंड एफ ऑफ वन एंड वी कैन गेट अवर आंसर. सो दिस सॉर्ट ऑफ रिलेशन इन विच अ टर्म इज डिपेंडेंट ऑन द प्रीवियस रिलेशन इज नोन एज अ रेकरेंस रिलेशन. And this relation is known as a Fibonacci sequence. And sometime it is asked in the paper, define Fibonacci sequence. Then we can give this example. The recurrence relation are also called the difference equation because again you have seen that ki previous terms ka hi relation lekar aap isko kya karte ho, find out kar sakte ho. So because of that reason, recurrence relation is also known as a difference relation. The order of the recurrence relation. The order of the recurrence relation is the difference between the highest and the lowest subscript of the relation. Jaise ki here we have the Fibonacci sequence, and Fibonacci sequence we have seen that the highest lower subscript is k, and here the lower subscript is k minus 2. So difference between these two value will give us the order of the recurrence relation. So highest kaun hai? K hai. Lowest kaun hai? K minus 2 hai. So when we take the difference of highest minus lowest, that will be equal to 2. So order of that particular equation will becomes the answer of our required relation. The order of the recurrence relation may or may not be defined depending on the relation we are getting. The next definition is degree of a recurrence relation. It is the highest power of SK occurring in the recurrence relation. Like for example, we have this sort of relation with us. This is a non-linear type of relation. Well, otherwise in linear, we have only the order of recurrence relation. So it is a degree in the, degree will consider in case of non-linear. So further, we are going to take the case of linear recurrence relation. So this is just an example for your knowledge. Ki S square, 2S square. दिया हुआ है यहाँ पे. सो इसका हायर पावर क्या है, k प्लस थ्री, एंड इसका क्या है लोअर वैल्यू क्या है यहाँ पे, k प्लस टू. सो इसका ऑर्डर क्या हो गया है यहाँ पे, k माइनस k प्लस थ्री माइनस k प्लस वन, दैट विल बी इक्वल टू टू. एंड इफ आई टॉक अबाउट द हाईएस्ट डिग्री, तो जो भी हाईएस्ट कोफिशिएंट होता है, वैल्यू होती है जो ऑर्डर निकालने के लिए फाइंड आउट की जाती है, उसी की जो पावर होती है दैट इज नोन एज द डिग्री. सो इफ इट इज वन, देन दैट पर्टिकुलर रेकरेंस रिलेशन इज नोन एज अ लीनियर रेकरेंस रिलेशन. So here we come with the definition of linear recurrence relation. A recurrence relation with the degree 1 is called a linear recurrence relation. Formation of recurrence relation is like this. So obtain a linear recurrence relation, suppose of the sequence. This, suppose हमें कोई एक सीक्वेंस दिया गया है और हमें उसमें से recurrence relation जो है वो क्या करना है, find out करना है. And we have seen that कि जो recurrence relation होता है वो हमेशा उसके previous terms में represent किया जा सकता है, ठीक है. तो हमने तब तक previous terms इसमें put करते जानी है जब तक कि हमें उसमें आपस में कोई ना कोई relation ना मिल जाए. जैसे अब हमारे पास यहाँ पे एक सिंगल टर्म है, अगर सिंगल टर्म है तो सिर्फ एक ही वैल्यू जो है वो यहाँ पे पुट करने से काम चल जाएगा. तो के की प्रीवियस टर्म जो है वो इमीडिएटली कौन होगी, के माइनस वन. अगर के माइनस वन मुझे रिलेशन दे देती है तो इट्स ओके, अदरवाइज आई विल गो टू के माइनस टू. सो हेयर एस ऑफ के इज इक्वल टू फाइव डॉट टू के. सो फ्रॉम हेयर आई पुट के इज इक्वल टू के माइनस वन. सो वट आई विल गेट, एस ऑफ के माइनस वन विल बी इक्वल टू फाइव डॉट टू के माइनस वन. इन दोनों को आपस में सब्ट्रैक्ट कर दिया क्योंकि हमने कहा कि हम इसे डिफरेंस इक्वेशन भी बोलते हैं. सो अगर हमारे पास कोई भी और रिलेशन गिवन नहीं है तो उस केस में हम उन दोनों का क्या ले लेंगे, वहां पे डिफरेंस ले लेंगे. सो एस ऑफ के माइनस एस ऑफ के माइनस वन इज इक्वल टू फाइव डॉट टू के माइनस फाइव डॉट टू के माइनस वन. सो यहाँ से फाइव टू की पावर के को हमने कॉमन निकाल लिया, ठीक है. सो जब हमने इसे कॉमन निकाला सो वी आर लेफ्ट विद वन माइनस वन बाय टू, दैट विल बी इक्वल टू वन बाय टू. अगेन वी आर गेटिंग फाइव डॉट टू के, एंड हेयर दिस विल बी इक्वल टू एस ऑफ के. सो हेयर
s of k minus s of k minus 1 will be equal to s of k upon 2. So further there is no need to solve this question because we are getting a relation between two between the sequence as well as its preceding term. So when we get this sort of relation, that is known as a linear recurrence relation, because here we can see that the power of the sequence is equal to 1. So in that case this relation is known as a linear recurrence relation. In case agar yahan pe hamare paas koi bhi aur term bach jati, if some term will left over, then in that case we have put k is equal to k minus 2 and then we will solve it further. Let us see another example. Here we have seen that we have the three terms here. So in this case we have to put two consecutive cases. So first of all we change k is equal to k minus 1. Then jahan jahan pe k hai wahan wahan humne k minus 1 put kar diya. So here we get s of k minus 1 is equal to 3 ki power k minus 2 plus 2 ki power k plus k minus 1. This will be when we sort out this particular thing. So what we will get here, it is k minus 2. If I want to write it in this form, then I have to take 3 common. So 1 by 3 humne common nikal liya. So what we are left with, we 3 ki power k minus 1, so that we can get this form again. So 1 by 2 yahan se liya, so here we get 2 ki power k plus 1, same equation number 1, and k plus the minus 1 will remain as it is. So this is your equation number 2. Now again we put k is equal to k minus 2, because still we are not getting any relation. So what we will do, we will put again the preceding term. So k baad k minus 1 ke baad jo next preceding term hai, that will be k minus 2. So when we put k is equal to k minus 2, so what we will have this sort of equation. And in order to make this sort of equation in a similar form of equation number 1, what we will do, we will take 3 ki power 2 common in denominator. So we will get 1 upon 9 3 ki power k minus 1 plus 1 upon 4 2 ki power k plus 1 and k plus 1 to k minus 2 as it is. Now we can eliminate 3 ki power k minus 1, so we can get the value of this in terms of s of k and s of k minus 1. So when we eliminate 3 ki power k minus 1 from 1 and 2, we get this kind of relation. And eliminating 3 ki power k minus 1 from 2 and 3, we will get this relation. Now after eliminating 3 ki power k minus 1, now we will eliminate 3 ki power k 2 ki power k plus 1. So when we eliminate 2 ki power k plus 1, we keep on repeating this process again and again till the time we get something in a form of a linear recurrence relation. Either it will be of homogeneous nature or it will be of non-homogeneous nature. So when we solve this, so we will get s of k is equal to minus 5 s of k minus 1 plus 6 s of k minus 2 is equal to 2 k minus 7. And this is a linear recurrence relation, but here in this side this is not equal to 0. So because of that reason, this relation is a linear non-homogeneous recurrence relation. And we see that the order of this equation is 2. Now further, linear recurrence relation of order n with constant coefficients is of this form: s of k plus c1, s of k minus 1, c2, s of k minus 1, this is equal to f of k. If f of k is equal to 0, then this is known as a homogeneous linear recurrence relation. If f of k is not equal to 0, then it is known as a non-homogeneous recurrence relation. So first of all, we are taking up a case of homogeneous linear recurrence relation of order n. A homogeneous linear recurrence relation of order n is of the form s of k plus c1 s of k minus 1 plus c2 s of k minus 2 plus and so on plus cn s of k minus 1 is equal to 0. In order to solve this equation, first of all we have to convert it into a characteristic equation. In order to convert it into a characteristic equation, we see the order of the equation. What is the order of the equation? Here we have seen that the here value is k and here lowest value is k minus 1. So when we subtract k minus 1, then the order of the linear recurrence relation is n. When we want to write it in a characteristic form, तो a की जो पावर है, ठीक है, क्या हो जाएगी, जो भी हमारा मेन ऑर्डर होगा यहाँ पे, ठीक है. सो इंस्टेड ऑफ दिस s of k को हमने क्या पुट कर दिया, a की पावर n माइनस 1 c1, तो k माइनस 1 क्या पुट हो जाएगा, a की पावर n माइनस 1, a2 क्या, k माइनस 2 क्या पुट हो जाएगा, a की पावर n माइनस 2 एंड सो ऑन. बाय गेटिंग इट्स कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन व्हाट वी विल हैव अ पॉलीनोमियल. And from our previous classes, from even 10th onwards, we know that how to solve the polynomial. So after solving this polynomial, you will get the roots of this equation. So if your roots, these are the steps: write the characteristic equation, find the roots of the equation,
if the characteristic equation has n distinct roots, say m1, m2, and m3, and so on, if the roots are real as well as unequal, then in that case the solution will be written as, suppose if the roots are m1, m2, and so on, mn, then the solution will be written as s of k is equal to c1 m1 ki power k plus c2 m2 ki power k plus so on cn mn ki power k. If the roots are not, if the roots are not in all the cases, if the roots are not in case अगर हमारी जो roots हैं यहाँ पे, मान लो suppose हमारे पास n roots c, उनमें से दो roots हमारी जो हैं वो आपस में क्या हो गई हैं, equal हो गई हैं, और बाकी की सारी roots क्या हैं हमारे, distinct हैं. तो in that case जो roots हैं वो किस तरीके से लिखे जाएंगे, क्योंकि हमारी equation हम k में चला रहे हैं, तो c1 plus c2 k m1 की पावर k plus c3 m3 की पावर k एंड सो ऑन cn mn की पावर k. ये सेम रूट्स को उसी प्रोसेस से लिखा जाता है जैसे हम डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ते वक्त अपने लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करते थे और उसकी रूट्स जब हमारे पास आती थी तो जिस प्रोसीजर से हम वहां पे रूट्स को लिखते थे सेम उन्हें सेम इन दैट प्रोसीजर हम यहाँ पे भी अपनी रूट्स को लिखते हैं. केस नंबर 3, अगर मान लो आपके पास 3 रूट्स जो है वो इक्वल हो जाए और बाकी की रूट्स डिस्टिंक्ट हो, तो आपका केस क्या बन जाएगा, यहाँ पे बन जाएगा c1 प्लस c2k प्लस c3 k स्क्वायर. मतलब जितनी रूट्स आपकी इक्वल होती जाएंगी उतनी ही ये पावर जो है वहां पे क्या होती जाएगी, इंक्रीज करती जाएगी. इन केस अगर आपकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन जो है उसकी रूट्स इमेजिनरी आ जाती है आपके पास, ठीक है, इमेजिनरी और अनइक्वल, इन दैट केस आपके पास अगेन सॉल्यूशन कैसे लिखा जाएगा, जैसे हमने केस नंबर 1 में लिखा था कि c1 जो भी रूट है उसकी पावर k प्लस c2 जो भी रूट है उसकी पावर k. बट इनकेस अगर आपके पास इमेजिनरी में भी रूट्स जो है वो रिपीटेड आ जाती हैं, तो उस केस में अगेन हमारे पास जो वैल्यू है वो किस तरह से लिखी जाएगी, जैसे हमने केस नंबर 2 और 3 में लिखी कि हमारे पास क्या हो जाएगा, जो रूट है वो तो उसकी पावर के हो जाएगा और बाकी वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगी, c1 प्लस c2 के. एंड इन अ सिमिलर वे यहाँ से अगर हमने a माइनस अल्फा माइनस आयोटा बी की पावर के लिया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, c3 प्लस c4 की पावर के हो जाएगा, ठीक है. For more clearance, now we will solve this example. So, first of all, I am taking only the homogeneous cases. Solve the recurrence relation AR. Question आपको किसी भी form में आ सकता है. It can be in form of a T, it can be in form of a K, it can be in form of a R. Anything, किसी भी form में दे दे. हमें question बस हमें answer उसके accordingly लिखना है. अगर K में है तो हम K में लिखेंगे, R में है तो R में लिखेंगे. तो द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन इज गिवन बाय एस स्क्वायर माइनस 3s प्लस 2 इज इक्वल टू 0 और s माइनस 1 इनटू s माइनस 2 इज इक्वल टू 0. सो s की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे हमारे पास 1 2. अब हमने यहाँ पे देखा ना हायर पावर कितनी बनेगी, हाइट ऑर्डर कितना बनेगा, यहाँ r है, यहाँ r माइनस 2 है, तो r माइनस 2 कितना हो जाएगा आपका, r माइनस r प्लस 2 हो जाएगा, तो ऑर्डर कितना हो गया यहाँ पे हमारा 2 हो गया. तो इन दैट केस जो हमारी इक्वेशन है वो यहाँ पे क्या बन जाएगी, एस स्क्वायर माइनस 3s प्लस 2 इज इक्वल टू 0. जब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप सॉल्व करोगे तो आपके पास रूट्स जो है वो क्या आ जाएंगी, 1, 2, एंड देयरफॉर द होमोजेनियस सॉल्यूशन नाउ द रूट्स आर डिस्टिंक्ट एंड अनइक्वल, रियल एंड डिस्टिंक्ट. सो बिकॉज ऑफ दैट रीजन हमारा यहाँ पे जो केस नंबर 2 था, सॉरी केस नंबर 1 था, उसके अकॉर्डिंगली मेरा सॉल्यूशन लिखा जाएगा c1 1 की पावर, अब मैं k नहीं लिखूंगी बिकॉज माय क्वेश्चन इज इन r, सो 1 की पावर r, पर हमें पता है कि 1 की कोई भी पावर हो आंसर विल रिमेन 1, सो इसीलिए वो 1 यहां पे हमने लिखा नहीं है, ठीक है. सो ar इज इक्वल टू c1 1 की पावर r प्लस c2 2 की पावर r. आप चाहें तो इसे ऐसे करके भी लिख सकते हैं. सो वेरी इजी क्वेश्चन. लेट अस टेक अनदर एग्जांपल. Solve the recurrence relation AR minus 7 AR minus 1 plus 10 AR minus 2 is equal to 0. Given that, अब हमें यहाँ पे initial conditions भी दी हुई हैं साथ में. तो पहले तो हमने इसकी characteristic equation निकालनी है. तो हमने देखा इसका order कितना है. सबसे पहले हमने order check करना है. Order है 2. A already यहाँ पे घूम रहा है, इसलिए मैंने S को use कर लिया. ठीक है? तो S की बड़ी सबसे पहली power क्या हो जाएगी? 2. धीरे-धीरे हमने एक-एक power को क्या करते जाना है? कम करते जाना है, क्योंकि जब यहाँ पुट करेंगे तो 2-1 हो जाएगी, जब यहाँ पुट करेंगे तो 2-2 करके 0 हो जाएगी. तो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या बन जाएगी हमारी, s स्क्वायर माइनस 7s प्लस 10 इज इक्वल टू 0. जब आप इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपकी रूट्स कैसी आई यहाँ पे, अगेन हमारी रूट्स जो है वो रियल और अनइक्वल आई है. अगर हमारी रूट्स रियल और अनइक्वल आई है तो उस केस में हमारा होमोजेनियस सॉल्यूशन जो है वो किस तरह से दिया जाएगा, ए आर सी 1 2 की पावर r प्लस c2 5 की पावर r. अगर यहाँ पे k होता तो हम यहाँ पे पावर k लिखते, ठीक है, और यहाँ पे भी a k आ जाता यूजिंग a नॉट. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू यूज द इनिशियल कंडीशंस टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ दीज कॉन्स्टेंट्स दैट इज c1 एंड
C2. तो यूजिंग a नॉट इज इक्वल टू जीरो, जब a नॉट मतलब इसको जीरो पुट किया मतलब r की वैल्यू जब जीरो थी तो ये पूरी की पूरी टर्म किसके बराबर होगी, जीरो के बराबर। तो यहाँ पे तो जीरो आ गया, यहाँ r की जगह जीरो जीरो पुट करेंगे। जब किसी की भी पावर जीरो होती है तो वैल्यू क्या हो जाती है, वन। तो ये क्या हो जाएगा, C1 प्लस C2। इन अ सिमिलर वे जब a 1 को आप करोगे यहाँ पे तो a1 किसके बराबर हो गया, a1 दिया हुआ 3 के बराबर। इसका मतलब क्या हुआ कि जब r की वैल्यू 1 होगी तो a1 जो है वो क्या हो जाएगा, 3 हो जाएगा। तो यहाँ पे 3 हो गया, यहाँ पे 2c1 हो गया प्लस 5c2 हो गया। इन दोनों इक्वेशंस को हमने सॉल्व किया, जब सॉल्व करोगे तो यहाँ से c1 की वैल्यू एज वेल c2 की वैल्यू जो है वो आपके पास आ जाएगी। तो हमने यहाँ पे देखा c1 की वैल्यू -1 आई है और c2 की वैल्यू जो है वो हमारे पास 1 आई है। उन वैल्यूज को हमने यहाँ पे पुट किया एंड वी विल हैव आवर सॉल्यूशन। इन अ सेम वे हियर आई इट इज फॉरगॉट टू राइट जीरो, सॉरी, अच्छा इज इक्वल टू है, ठीक है। सो अब देखो ये क्वेश्चन हमने किसी और फॉर्म में ले लिया है यहाँ पे। नाउ आई एम टेकिंग द वेरिएबल टी एंड के, सो बट आई हैव द इक्वेशन टी ऑफ के माइनस 7 टी ऑफ के माइनस 1 प्लस 10 टी ऑफ के माइनस 2 इज इक्वल टू 0। अगेन फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू चेक आउट द ऑर्डर ऑफ द इक्वेशन। सो व्हेन वी चेक आउट द ऑर्डर ऑफ द इक्वेशन दैट विल बी इक्वल टू 2 एंड देयरफॉर द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन इज ए स्क्वायर माइनस 7ए प्लस 10 इज इक्वल टू 0। सो ये ए स्क्वायर होगी, एक और कम कर दी तो माइनस 7ए हो जाएगी, एक और कम कर देंगे तो पावर 0 हो जाएगी और वो खत्म हो जाएगा। अगेन हमने इसको सॉल्व किया तो हमारी रूट्स जो है वो कैसी आई हैं, वो रियल एंड अनइक्वल आई हैं। तो अगर हमारी रूट्स रियल एंड अनइक्वल आई हैं तो हमारे पास हमारा सॉल्यूशन कैसा बन जाएगा, टी ऑफ के इज इक्वल टू C1 5 की पावर के प्लस C2 2 की पावर के। नाउ अगेन हियर इनिशियल कंडीशंस आर गिवन टू अस। सो पहली इनिशियल कंडीशन इज दैट कि टी ऑफ 0 इज इक्वल टू 4। सो फ्रॉम हियर 0 क्या हो गया आपके पास, k का वैल्यू 0 हो गया एंड t ऑफ k विल बी इक्वल टू 4। सो व्हेन यू पुट दिस वैल्यू यू विल गेट अ रिलेशन c1 प्लस c2 इज इक्वल टू 4 एंड व्हेन यू यूज द सेकंड कंडीशन हियर t1 इज इक्वल टू 17। सो फ्रॉम हियर k इज इक्वल टू 1 एंड दिस होल वैल्यू विल बी इक्वल टू 17। सो व्हेन वी पुट k इज इक्वल टू 1 हियर सो वी विल गेट 5c1 एंड हियर वी गेट 2c2 एंड दिस विल बी इक्वल टू 17। सो मल्टीप्लाइंग द इक्वेशन नंबर 2 बाय ये इन दोनों को आपस में सॉल्व करेंगे तो ये जो 2 है इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, ये ब्रैकेट में नहीं लिखना था, ऐसे ही लिखना था, और इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे। फिर जैसे हम अपनी लीनियर इक्वेशंस में 2 वेरिएबल को सॉल्व करते हैं, जब आप सॉल्व करोगे तो यू विल गेट द वैल्यू ऑफ C1 एंड C2 एंड उन वैल्यूज को आप यहाँ पे पुट कर दोगे एंड देन यू विल गेट द मोर जनरल सॉल्यूशन। आई होप होमोजेनियस लीनियर रिकरेंस इक्वेशन का केस जो है इट विल बी क्लियर टू यू। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।